सो हेलो गाइस, वेलकम टू माई अनदर वीडियो। तो कैसे हैं आप सब लोग। आज डेट है 17 अप्रैल 2025 और अभी मैं इस समय नई दिल्ली रेलवे स्टेशन में हूँ। और आज की जो हमारी जर्नी होने वाली है वो दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी कटरा की होने वाली है। जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि अभी कुछ दिनों पहले ही चैत्र नवरात्र ख़त्म हुआ है और आप में से काफ़ी लोग नवरात्रि में वैष्णो देवी की यात्रा करके आए होंगे, लेकिन मैं नवरात्रि के समय पर नहीं जा सका, इसलिए मैं अभी जा रहा हूँ। वो कहते हैं ना, माता का बुलावा आता है, बस आ गया। और आप अगर कभी भी प्लान बना रहे हैं माता वैष्णो देवी जाने का तो ये वीडियो आप सभी के लिए इंफॉर्मेटिव होने वाली है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। जैसे कि आप कटरा कैसे पहुंच सकते हैं, कहाँ पे आपको स्टे करना चाहिए, यात्री संख्या क्या चार्जेस होंगे, अर्धकुंवारी और भवन जाने का कौन कौन से रास्ते हैं, बेस्ट रूट कौन सा है, पालकी पोनी और हेलीकॉप्टर का क्या क्या प्रोसीजर है, ये सारे इन्फॉर्मेशन मैं आप सबको इस वीडियो में देने वाला हूँ। दिल्ली से कटरा तक का डिस्टेंस होने वाला है लगभग 650 किलोमीटर का, जिसको हम लगभग 11 से 12 घंटे में पूरा करेंगे। और आज की जो हमारी जर्नी होने वाली है वो होने वाली उत्तर संपर्क क्रांति एक्सप्रेस में, जो कि दिल्ली से रात को 8:50 पर चलती है। और हमारी ट्रेन का जो नंबर है वो 12,445 और टिकट की सारी डिटेल्स आपको स्क्रीन पर शो हो जाएंगी, तो आप वीडियो को पॉज करके देख लेना। उत्तर संपर्क क्रांति एक्सप्रेस जो ट्रेन है वो रात को 8:50 पर नई दिल्ली से चलती है, जो आपको सुबह 7:55 पर कटरा रेलवे स्टेशन पर उतारती है। और जो हमारी आज की जर्नी का रूट होने वाला है वो दिल्ली से निकलकर पानीपत, अम्बाला, लुधियाना, जालंधर के बाद पठानकोट के बाद जम्मू तवी होते हुए उधमपुर, उसके बाद सीधा अम्बे हम पहुँच जाएंगे श्री माता वैष्णो देवी कटरा। तो दोस्तों, जो आज की हमारी जर्नी होने वाली है वो जनरल क्लास में होने वाली है, क्योंकि रश बहुत हो रखा है, जिसके कारण कंफर्म टिकट मिलना मुश्किल है। इसलिए आज हम जनरल कोच में सफ़र करेंगे। तो चलते हैं, जनरल क्लास की टिकट लेते हैं। और जनरल टिकट जो आपको फर्स्ट फ्लोर पर मिल जाएगा न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से। अगर आप बोर्ड कर रहे हैं तो आप कम से कम 1-2 घंटे पहले स्टेशन पर आ जाए, जिससे आपको आपकी जो जर्नी वो बैठ कर हो सके जनरल क्लास में। टिकट हमने ले ली और जो टिकट हमें पड़ी है वो 200 रुपये पर पर्सन पड़ी है। और फिर इसके बाद हम लोग चलते हैं। और जो ट्रेन जो प्लेटफॉर्म नंबर 15 पे 1 घंटे पहले ही लग जाती है, तो आप लोग जल्दी आ जाए, जिससे आपको सीट मिल जाएगी। हमारी ट्रेन ने ऑन टाइम डिपार्ट कर दिया है न्यू दिल्ली रेलवे स्टेशन से। और दोस्तों, जनरल कोच में भीड़ बहुत थी, तो मुझे ऊपर वाली सीट मिली थी, तो जिसके कारण मैं नीचे नहीं उतर पाया रात में। तो मैं फिर स्टेशन वगैरह की मैं वीडियो भी नहीं बना पाया। तो फिर हम लोग मॉर्निंग में मिलते हैं सुबह। वैसे अपनी ट्रेन ऑन टाइम चल रही थी और दिल्ली से कटरा जाने के लिए सबसे बेस्ट ट्रेन है, बहुत कम लेट होती है। और ये देख सकते हैं कि जनरल कोच का हाल ऐसा होता है। ये जनरल कोच में सफ़र रात में धीरे धीरे जैसे जैसे स्टेशन आएंगे वैसे वैसे ट्रेन में थोड़ी खाली हो जाएगी, खाली होती रहेगी, सीट वगैरह मिलते रहेंगे। और अगर माता वैष्णो देवी कटरा जा रहे हैं तो कोशिश कीजिए आप इस ट्रेन से ही जाए। काफ़ी बढ़िया ट्रेन है, लेट भी नहीं होती और ऑन टाइम रहती है। और दोस्तों, मैं आपको एक और इन्फॉर्मेटिव बात बताता हूँ। इस ट्रेन में जो जनरल कोचेज़ है वो 4 है, जिसमें फ़र्स्ट कोच इंजन के बाद लगता है और 3 कोच पीछे की तरफ लगता है। एक और बात, अगर आपका प्रीपेड सिम है तो वो कटवा रेलवे स्टेशन से काम करना बंद कर देगा, क्योंकि जम्मू में सिक्योरिटी रीज़न के कारण वहाँ पे पोस्टपेड सिम यूज़ होते हैं, जो आपका स्टेशन से बाहर निकलकर शॉप वगैरह मार्केट में मिल जाएगा 350 से 400 रुपये तक। अगर आप खाली सिम यानी बिना रिचार्ज के लेंगे तो आपको 200 तक का मिल जाएगा। पोस्टपेड सिम मार्केट की तरफ से लेना, क्योंकि स्टेशन की तरफ थोड़ा सा महंगा मिलता है। और ये जो आपका पोस्टपेड सिम है वो आपका कटवा रेलवे स्टेशन तक ही चलेगा। सिम लेने के लिए आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए बस, और इसमें 1 महीने का रिचार्ज मिलता है। और जो अपनी ये ट्रेन है वो 5 स्टेट को कवर करती है। पहला अपना दिल्ली, दूसरा पानीपत, सोनीपत जो हरियाणा में आता है, तीसरा पंजाब जिसमें लुधियाना, जालंधर वगैरह आता है, देन हिमाचल का एक पार्ट कवर करती है, और जो लास्ट स्टेट है वो जम्मू आता है। अगर आपको श्रीनगर जाना है तो आप उधमपुर में उतरकर टैक्सी लेकर बनियाल जा सकते हैं, जहाँ से आपको ट्रेन वगैरह मिल जाएगी। और बात करें वेदर एकदम बढ़िया है।
दोस्तों फाइनली हम अपने डेस्टिनेशन में पहुंच चुके हैं हम, और हमारी ट्रेन आ चुकी है श्री माता वैष्णो देवी कटरा के रेलवे स्टेशन पर। और यहाँ पे पुलिस वगैरह हमेशा तैनात रहती है क्योंकि ये एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया है। और दोस्तों यहाँ पर हमारी ट्रेन जर्नी ख़त्म हो जाती है दिल्ली से श्री माता वैष्णो देवी के लिए। और आगे की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप कैसे अर्धकुंवारी और भवन जाने के कौन कौन से रास्ते हैं, और बेस्ट रूट कौन सा है, और पालकी पोनी के क्या क्या चार्जेस है, और हेलीकॉप्टर बुक करने का क्या क्या तरीका है, बैटरी कार आप कैसे ले सकते हो, और ये सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए नेक्स्ट वीडियो को देखना मत भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड बी सेफ। जय माता दी।